السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد، ولم يكن له كفوا أحد. سرزمین مکہ کفر و شرک کے اندھیروں میں ڈوبی ہوئی تھی. ایک اللہ کی مخلوق، ایک اللہ کے پیدا کردے انسان، اس زندہ خالق اور مالک کو چھوڑ کر پتھروں کے سامنے اپنی پیشانیوں کو جھکا چکے تھے. نہ دین رہا تھا، نہ اخلاق رہا تھا. دنیا کا وہ کوئی جرم نہ تھا جو اس قوم کے اندر موجود نہ ہو، کوئی ظلم نہ تھا جس کو اس قوم نے روا نہ رکھا ہوا ہو. اور اس سے بڑا ظلم کیا ہو سکتا ہے کہ جس اللہ نے پیدا کیا، جس اللہ نے عزت دی، جس اللہ نے زندگی دی، اس اللہ کی نعمتوں کو استعمال کر کے انسان اپنی عبادت کا مرکز اس کے علاوہ کسی اور کو بنا لے. انہی حالات کے اندر اللہ نے اپنے پیارے محبوب جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو مبعوث فرمایا. اللہ کے حبیب علیہ الصلاۃ والسلام نے اہل مکہ کو اپنی 40 سالہ زندگی کا ریکارڈ پیش کیا. ان کو جمع کر کے سوال کیا، میں نے اپنی زندگی کی 40 بہاریں تمہارے اندر گزاری ہیں، هل وجدتمونی صادقا او کاذبا، تمہاری کیا رائے ہے، میں سچا ہوں یا جھوٹا ہوں، میری زندگی کے بارے میں تم کیا کہتے ہو، کیا میرا کوئی ایسا لمحہ تمہیں یاد ہے جس پہ مکہ کا کوئی ایک فرد انگلی رکھ کر کہے اس موقع پر آپ کی زبان سے جھوٹ نکلا تھا. یہ محمد بن عبداللہ ہیں صلی اللہ علیہ وسلم، اپنی وہ زندگی ریکارڈ پر پیش کر رہے ہیں، ان کے سامنے چیلنج کر رہے ہیں جو رسالت سے پہلے کی زندگی ہے، جو نبوت کے ملنے سے پہلے کی زندگی ہے. بتوں کے پجاری کفار مکہ پکار اٹھتے ہیں، اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، آپ کی زبان سے ہم نے جھوٹ کبھی نہیں سنا. کہا، جب مانتے ہو، میں نے کبھی زندگی میں جھوٹ نہیں بولا. جو انسان انسانوں کے سامنے جھوٹ نہیں بولتا، وہ انسانوں کے رب پہ کیسے جھوٹ بولے گا. میں ایک دعوت لے کر تمہارے پاس آیا ہوں، قولوا لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ کا اقرار کر لو. تملک العرب والعجم، اس دعوت کے ساتھ جڑ جاؤ، اس توحید کے پیغام کو اپنے سینے سے لگا لو، عرب و عجم کا اللہ تمہیں مالک بنا دے گا. شرط کیا ہے؟ اس پیغام کو سمجھو، لا الہ الا اللہ، اللہ کے علاوہ کوئی الہ نہیں ہے، الہ برحق سچا معبود رب کے علاوہ کوئی بھی نہیں ہے. کفار مکہ کو یہ بڑی عجیب دعوت لگی. انہوں نے تو اپنی عبادت کی لذتیں پورے کرنے کے لیے بہت سے در بنائے ہوئے تھے،
किसी को किसी मुश्किल में पुकारते थे, किसी से कोई और हल लेने के लिए हाजिर होते थे। वो आवाज लगा कर कहते हैं अजअल अलिहा इलाहा वाहिदा, सारे इलाहों को छोड़कर एक रब पे ईमान ले आए। ये वो अजीब दावत है जो हमने अपने बुजुर्गों से नहीं सुनी। बुजुर्गों की अंधी तकलीद का ये जरसीमा आज की पैदावार नहीं है। हर दौर के मुशरिक ने दलाइल के सामने बेबस होकर इसी आवाज को बुलंद किया है कि हम आपकी बात को मानने के लिए इसलिए तैयार नहीं है कि बुजुर्गों ने यूं नहीं फरमाया। वो जो सादिक कहा करते थे, वो जो अमीन कहा करते थे, अगर कोई आकर पूछता कि मैंने मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मिलना है, तो जिससे पूछा जाता वो सवाल करता मोहम्मद अतानी अस्सादिक, मोहम्मद से मुराद तुम्हारा वो सच्चा, वो अमीन, उससे मिलना है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। प्यारे हबीब की दावत तौहीद की ये आवाज जब उनके पर्दा समाज से टकराती है, तो वही जो कल तक सादिक और अमीन कहा करते थे वो दुश्मन बन गए। किसी ने पत्थर उठाकर मारे, किसी ने पांव में कांटे बिछाए, किसी ने कपड़े को गर्दन में डाल के ऐसे बल दिए कि मुस्तफा की आंखें उबल पड़ी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। लेकिन इमामुल अंबिया, इमाम कायनात मोहम्मद करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दावत तौहीद के अमल में लगे रहे। आपके साथ मिलने वाले इब्तदाई साथी, कुफार ने उनके ऊपर जुल्म की चक्की चलाई। सैयदना बिलाल रज़ियल्लाहु अन्हु वर्दा, तपती हुई रेत पे लिटाया जाता, छाती पे भारी पत्थर रखे जाते, गले में रस्सी डालकर अहले मक्का के बच्चों को दे दिया जाता जो गलियों में घसीटते फिरते। वो अपना हर तरह का जुल्म कर लेते और उन्होंने हर तरह का जुल्म किया, लेकिन बिलाल की जुबान से आहद आहद आहद, अल्लाह के अलावा कोई मुश्किल कुशा नहीं है, इस नारे को नहीं छुड़वा सके। सैयदना बिलाल अपनी कमर किसी को दिखाया ना करते थे। अमीरुल मोमिनीन अमीर उमर ने कहा बिलाल अपनी कमर तो देखने दो। अपने हाथ को उसकी कमर में डाला, चीख मार के हाथ बाहर निकाल लिया। सैयदना बिलाल की कमर पे गोश्त नाम की कोई चीज बाकी ना थी, हड्डियों का पिंजर था। मुझे और आपको घर बैठे हुए ये दीन मिला है, मुझे और आपको बगैर मेहनत के ये दीन मिला है, मुझे और आपको थप्पड़ खाए बगैर ये दीन मिला है, इसीलिए इस दीन की हमें कदर नहीं है। हमारा इस दीन के साथ वो हाल है जो वरासत के साथ नालायक औलाद किया करती है। जो माल उन्होंने कमाया नहीं होता, वरासत से मिलता है, अलल्ले तलल्लों में उड़ा देते हैं, और जिस पे मेहनत होती है उसके एक एक रुपए का हिसाब रखते हैं। मेरे मुस्तफा के सहाबा ने इस दीन को कमाया था, इस ईमान को कमाया था, हमें मुफ्त में मिला है। इसलिए वो दीन के एक मसले पर अगर कोई तब्दील करने की कोशिश करते तो सहाबा कराम उसके सामने सीसा पिलाई हुई दीवार बन जाते। हमारे सामने पूरे दीन का भी हुलिया बिगाड़ दिया जाए, हम कहते ओ अपनी कब्र जाएगा, मैं अपनी कब्र जाऊंगा, मैं कोई ठेकेदार लग गया, हमारे माथे पर बल नहीं पड़ता। सैयदना बिलाल से पूछते हैं अमीर उमर रजी अल्लाह अन्हुमा, ये सब कुछ कैसे बर्दाश्त करते रहे। सैयदना बिलाल के जुमलों को जज्बात की जुबान देने दीजिए। उन्होंने कहा अमीर उमर, सांस आए या ना आए गुजारा हो जाएगा, खाने को मिले या ना मिले गुजारा हो जाएगा, पीने को मिले या ना मिले गुजारा हो जाएगा, तन ढांपने को मिले या ना मिले गुजारा हो जाएगा, रूह का रिश्ता जिस्म से बाकी रहे या टूट जाए
गुजारा हो सकता है। अगर दिल से रब की तौहीद निकल जाए, रब्बे मोहम्मद की कसम, गुजारा नहीं हो सकता। इस ईमान को कमाया मेरे मुस्तफा के साथियों ने। आले यासर पर जुल्म की इंतहा हुई, मुस्तफा अलैहि सलाम उनके पास आए और कहा, आले यासर सबर करो, इस जुल्म पे सबर करो, तुम्हारे लिए तुम्हारा रब मुझसे जन्नत का वादा कर चुका है। मुसलमान मक्के के अंदर कुफार के जुल्म और सितम के तले पिस रहे, किसी को दो ऊंटों के साथ उसकी टांगों को बांधकर ऊंटों को मुखालिफ सिमत में दौड़ा दिया गया। कुफार ने जो चाहे जुल्म किया, लेकिन प्यारे हबीब अलैहि सलातु वस्सलाम के साथियों ने हर तरह के जुल्म को बर्दाश्त किया, लेकिन अपने सीने में जली हुई तौहीद की शम्मा को बुझने न दिया। हम तो तौहीद को समझ के माँ बाप की नाराजगी की वजह से बुझा देते हैं ना इस शम्मा को। अब्बू कहते हैं कि दरबार पे चादर चढ़ानी पड़ेगी वगरना बाप नाराज हो जाएगा। हम कहते हैं अब्बा जान कह रहे हैं, है तो शिर्क लेकिन है तो गैरुल्लाह की नजरों नियाज, लेकिन अगर ये चादर इस नियत से चढ़ी कि बाबा राजी होकर मुझे ये कुछ दे देगा, उसकी रवा मकसूद हुई, तो ये शिर्क है। लेकिन बुजुर्गों की नाराजगी को हम बर्दाश्त नहीं कर सकते, खानदान की नाराजगी को बर्दाश्त नहीं कर सकते। हमारा भी रिश्ता है क्या सहाबा से? माँ काफिर है, बेटा सहाबी रसूल का शरफ पा चुका है, माँ उठती है तपते हुए रेत में लेट जाती है, एड़ियां रगड़ती है, कहती है बेटा यहीं एड़ियां रगड़ रगड़ के मर जाऊंगी, या मुझे मार ले या मोहम्मद को छोड़ दे सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। कहते हैं माँ तूने पुकारा है मुस्तफ़ा की मोहब्बत को, अपनी मोहब्बत को तोला है आका की मोहब्बत से, मैंने एक के पेट से जन्म लिया है, काश मैंने सौ के पेट से जन्म लिया होता, मेरी आंखों के सामने सौ माएं एड़िए रगड़ रगड़ के मर जाती, सबको मरवा लेता, मोहम्मद को फिर भी ना छोड़ता सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। जब ये जुल्म और सितम हद से बढ़ने लगा तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने अस्हाब को कुफार मक्का के जुल्म से बचने के लिए इजाजत दे दी कि वो हिजरत कर जाए। दावत तौहीद का आवाज़ा, ला इलाहा इल्लल्लाह का पैगाम मक्का की वादी से निकलकर अब दूसरी बस्तियों तक पहुंचने लगा, मदीने के बासियों तक ये पैगाम पहुंचा। तौहीद का ये आवाज़ा मदीने के रहने वालों ने सुना, रब ने उन लोगों के दिलों को ला इलाहा इल्लल्लाह के लिए हमवार कर दिया, मुनव्वर कर दिया। नबूवत के 11वें साल मदीने के कुछ लोग आए, मुसलमान हो गए। नबूवत के 12वें साल हज के मौसम में कुछ ज्यादा मुसलमान आए, ज्यादा लोग आए, अल्लाह के हबीब अलैहि सलातु वस्सलाम के हाथ पे बैत की, इस्लाम में दाखिल हो गए। अल्लाह के हबीब अलैहि सलातु वस्सलाम ने मुसअब बिन उमैर रज़ी अल्लाह अन्हु वर्दा को उनके साथ भेज दिया कुरान की तालीम देने के लिए, इस्लाम के अहकामात समझाने के लिए। और याद कर लीजिए, ये वो अकीदा तौहीद है कि मक्के की गलियों के अंदर अल्लाह के हबीब अलैहि सलाम ने 13 साल तक इस अकीदे को पक्का करवाया। हम तो तौहीद की बात को दो चार दफा सुन ले, कहते हैं बोले साहब थक गए, आपके पास कोई और टॉपिक ही नहीं है, जब देखो तौहीद तौहीद तौहीद, कोई और बात नहीं कर सकते आप सिवाय शिर्क का रद, सिवाय तौहीद के। यहाँ पर एक वाकया शेखुल इस्लाम मोहम्मद अब्दुल वहाब रहिमहुल्लाह का मैं आपको बयान करता जाऊं। वो अपने शागिर्दों को तौहीद पे दरस दिया करते थे। दीन इस्लाम में सबसे बड़ा मसला रब की वहदानियत का मसला है, इसमें खलल हो, मेरे जुमलों को याद रखना, रब मोहम्मद की कसम दुनिया में जो चाहे अमल कर लो, तौहीद में खलल है जन्नत की हवा भी नहीं लगेगी। शागिर्दों ने कहा इमाम साहब कभी कोई और टॉपिक भी सुना दिया करें, कहा भी तुम्हारी तौहीद पुख्ता नहीं हुई,
कहा वो कैसे पुख्ता होगी, कहा कोई वक्त आया तो बताऊंगा तुम्हें। तो खबर पहुंची कि एक जोड़े ने अल्लाह के घर के अंदर बदकारी की है। तो शागिर्द गुस्से में आ गए, सीखपा हो गए, इजाजत मांगी कि हमें इजाजत दीजिए शेख, हम इनकी गर्दनों को काट दें। इन्होंने अल्लाह के घर के अंदर इतना बड़ा जुर्म किया। शेख मोहम्मद बिन अब्दुल वहाब रहिमहुल्लाह फरमाने लगे, मैंने तुमसे कहा था ना अभी अकीदा तौहीद तुम्हारे दिल में वैसे पुख्ता नहीं हुआ जैसे होना चाहिए। क्या ख्याल है ये जिन्होंने अल्लाह के घर में बदकारी की है, ये इन्होंने जिना किया है ना, ये तौबा कर लें अल्लाह माफ कर देगा, बगैर तौबा के मर जाए, कबीरा गुनाह किया है अल्लाह सजा दे के पाक करके फिर जन्नत दे देगा। ये जुर्म बड़ा है या बुतों के सामने, देवी देवताओं के सामने, औलिया की कब्रों के सामने माथा टेकना बड़ा जुर्म है? कहा वो जुर्म बड़ा है। कहा कभी तुमने तलवार निकाली कि फला ने कब्र पे सजदा किया मैं उसकी गर्दन काट दूं, इतनी गैरत कभी तुम्हें इस बात पर आई? मुस्तफा अलैहि सलाम ने तौहीद के सबक को याद करवाने के लिए मक्के की पूरी जिंदगी, आखरत और अकीदा तौहीद, ये दो सबक मक्के की जिंदगी में अल्लाह के हबीब ने याद करवाए। नबुवत के 13वें साल यसरब से बहुत से मुसलमान हज के लिए आए, रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से रात को खुफिया मुलाकात की। इस मुलाकात के अंदर प्यारे हबीब अलैहि सलातु वसलाम के चचा सैयदना अब्बास भी आपके साथ गए। अगरचे वो अपनी कौम के दीन पर थे लेकिन नबी से मोहब्बत और प्यार बड़ा था, और अहले यसरब से कहने लगे, यसरब वालो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी कौम में बाइज्जत हैं, बाहिफाजत हैं, भलाई के साथ खैर के साथ अपने प्यारों के दरमियान हैं, अगर तुम मेरे भतीजे की हिफाजत कर सकते हो तो इसको मदीने ले जाओ, और अगर तुम मदद से हाथ खींच लोगे तो इसको अभी से यहीं रहने दो। अगर तुम चाहते हो कि मोहम्मद अलैहि सलातु वस्सलाम तुम्हारे साथ मदीने जाएं तो तुम्हें अहद देना पड़ेगा, मेरे भतीजे के बारे में अहद देना पड़ेगा, तुम इसकी उस चीज से हिफाजत करो अपने बच्चों की हिफाजत करते हो, मुखालिफिन से बचाओगे, इसकी हिफाजत के लिए जो कुछ तुम्हें करना पड़ा कर गुजरोगे। अहले यसरब के तर्जुमान सैयदना बरा खड़े हुए और कहा हम सिद्क़ो वफा और मोहम्मद करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर अपनी जानें और रूहें निछावर करने का अहद करते हैं। ऐ अल्लाह के हबीब अलैहि सलातु वस्सलाम अपने अल्लाह के लिए, अपने रब के लिए और अपनी जात के लिए जो चाहो हमसे अहदो पैमा ले लो, हम आपके मुबारक हाथ पर बैत करने के लिए तड़प रहे हैं। प्यारे हबीब अलैहि सलातु वस्सलाम ने अपने रब के लिए अहले यसरब से अहद लिया। क्या ये वो दरस का हमारा बुनियादी नुक्ता रहता है हर दरस में कि अंबिया की दावत की बुनियाद हमेशा सिर्फ ला इलाहा इल्लल्लाह हुआ करती है। अहले यसरब ने जब कहा जो चाहे अहद लो अपने रब के लिए, अपनी जात के लिए, तो अल्लाह के नबी ने अल्लाह के लिए अहद में सबसे पहली बात क्या की, इबादत सिर्फ अल्लाह की करोगे, शिर्क अल्लाह के साथ किसी और को शरीक नहीं ठहराओगे, ये तो अल्लाह के लिए अहद है। और अहले यसरब कहने लगे हम किस बात पर आपके हाथ पे बैत करें? आपने फरमाया चुस्ती और सुस्ती में हर हाल में मेरी मदद करोगे, गुर्बत और अमीरी में हर हाल में मुझ पे खर्च करोगे, भलाई का हुक्म दोगे बुराई से, उन्हें अपनी कब्र जाना मैं अपनी कब्र जाना, ये असूल टूट रहा है? हम कोई ठेकेदार हैं दीन के? मुस्तफा ने यह असूल तोड़ा या नहीं तोड़ा? जो जिथे लगे ठीक लगे, ये असूल टूटा या नहीं टूटा? अल्लाह के नबी ने अहले यसरब से बैत लेते हुए कहा इबादत अल्लाह की करोगे, उसके साथ किसी को शरीक नहीं ठहराओगे, सुस्ती चुस्ती हर हाल में मेरा हुक्म मानोगे, गुर्बत और अमीरी हर हाल में मुझ पर खर्च करोगे, भलाई का हुक्म दोगे बुराई से, ये नहीं है कि बुराई दे के सर सुट के टूट जाओ,
ठीक है, जो जहां लगा है ठीक लगा है, ये जुमला मोमिन की जुबान से निकल ही नहीं सकता। मोमिन कुछ ना कर सके, कुछ ना कर सके, कुछ ना कर सके, अपने दिल से उस गुनाह को बुरा जानकर उस मजलिस में से निकल जाया करता है। और जो उस मजलिस का साथी बन जाए, उसमें लज्जत ले, उसका हिस्सा रहे, तो फिर याद कर लो ईमान इसके पल्ले से निकल जाता है। ईमान का आखिरी स्टेज यह है कि बुराई को अपने दिल से बुरा जानो। अफजल तरीन बात है हाथ से रोको, ये उर्सों को हाथ से रोको। आपके अंदर इस्तेआत नहीं है, आपके पास कंट्रोल नहीं है, हुकूमत नहीं है, जुबान से मना करो। कमजोर हो इतना भी नहीं कर सकते, और उसकी मजलिसों में शिरकत तो ना करो, दिल से बुरा जानकर उससे अलग तो हो जाओ। अल्लाह से यह तो कह सको अल्लाह ईमान का आखिरी दर्जा था, ज़ालिका अज़अफुल ईमान, ये आखिरी स्टेज थी कि बुराई को दिल से बुरा जानता था और उसमें शरीक नहीं होता था। तो प्यारे हबीब अलैहिस सलातु वस्सलाम ने यह अहदो पैमान लिया, नेकी का हुक्म और बुराई से रोकते रहोगे, अल्लाह के रास्ते में उठ खड़े होंगे, किसी मलामत करने वाले की मलामत की परवाह नहीं करोगे। जो मसला आपको समझ आ जाए ये इस्लाम का मसला है, अब उससे बेगम टकराए, खामिन टकराए, भाई टकराए, खानदान टकराए, माशरा कौम टकराए, जो मसला पता लग गया ये अल्लाह की शरीयत का मसला है, कायनात में हर बंदे से टक्कर ली जा सकती है, रब से दोस्ती खराब नहीं की जा सकती। और जो शलवार टखने से ऊंची कर ले, उसे पता लग जाए ये अल्लाह के नबी की सुन्नत है, नीचे करूंगा तो ये हिस्सा आग का हिस्सा बनेगा, और थोड़ा सा आगे जाए और कोई देखे और कह दे बकरियां चरान चलना, और फौरन नीचे कर ले, बारिश तो नहीं हो रही, आपने शलवार क्यों उठा ली, अच्छा छोटे भाई दी पाया होना, दो तीन जुमले कपड़ा बचाने लग गए हो, ये शलवार नीचे कर लेता है। मौली साहब कहते हैं आपने तो सुन्नत पर अमल शुरू कर, मौली साहब सुन्नत अपनी सांभ के रखो, मेरे को नहीं गल्ला सुनिया जानिया, मुझे लोग ताने देते हैं। नबी फरमाते हैं जो मसला अल्लाह की शरीयत का समझ आ जाए फिर मोमिन वो होता है जो किसी मलामत करने वाले की मलामत की परवाह नहीं करता। किसी ने दाढ़ी रख ली, अब कोई तंज करे आपकी दाढ़ी पर, आपकी शलवार टकने से ऊंची होने पर कोई तंज करे, आपके पर्दे पर कोई तंज करे, घर से टीवी और बदकारी और बेहयाई के सामान को निकाल देने पर आपको कोई दकियानूस कहे, अपनी बेटी को एजुकेशन सिस्टम में ना पढ़ाने से कोई आपको दकियानूस कहे, जो कहता है कहता रहे, ये नाराज हो जाए बर्दाश्त है, अर्श वाला नाराज हो गया तो बर्दाश्त नहीं है। मोमिन जब बात को सुनता है डट जाता है, मलामत करने वाले की मलामत से नहीं डरता। आका फरमाते हैं जब मैं तुम्हारे पास आ जाऊं मेरी मदद करोगे, जिस चीज से अपने बाल बच्चों की हिफाजत करते हो उस चीज से मोहम्मद की हिफाजत करोगे सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। जब ये तुम सब कुछ कर लोगे तो मैं गारंटी देता हूं कि फिर रब तुम्हें अपनी जन्नत अता फरमाएगा। सैयद ने बरा खड़े हुए आपका हाथ पकड़ा और कहा हां उस अल्लाह की कसम जिसने आपको हक के साथ भेजा है, हम आपकी हिफाजत करेंगे उस चीज से जिस चीज से अपने बीवी बच्चों की हिफाजत करते हैं, हम से बैत कबूल कीजिए, अल्लाह की कसम हम फर्जंदाने हर्ब वर्ब हैं, हम लड़ने भिड़ने वाले लोग हैं, तलवारों से खेलने वाले लोग हैं, अल्लाह आपको हमारे वो किरदार दिखाएगा, हमारे वो जज्बात दिखाएगा जिससे आपकी आंखें ठंडी हो जाएंगी। अबुल हसन ने कहा कहीं ऐसा तो नहीं ऐ अल्लाह के हबीब अलैहि सलातु वस्सलाम, जब अल्लाह आपको फतह दे दे तो आप वापस चले जाओ मक्का, अपनी कौम के पास आ जाओ, अभी तो अहले मक्का आपकी बात नहीं मान रहे, कल को खलबा पाने के बाद कहीं मदीने वाले को छोड़कर दोबारा मुस्तकिल मक्का तो नहीं आ जाओगे। मोहम्मद करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुस्कुराकर फरमाया नहीं, खून खून है, बर्बादी बर्बादी है, मैं आप लोगों में से हूं, आप मुझसे हो, जिससे तुम मोहब्बत करोगे, जिससे तुम दोस्ती करोगे मोहम्मद दोस्ती करेंगे, जिससे तुम जंग करोगे मोहम्मद जंग करेंगे।
सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तुम्हारी सुलह के साथ मेरी सुलह, तुम्हारी लड़ाई के साथ मेरी लड़ाई। अहले यसरब ने कहा अपने हाथ को आगे बढ़ाइए, हम आपके हाथ पर बैत करते हैं। इस बैत के बाद आम मुसलमानों को रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मदीना हिजरत करने की इजाजत दे दी। सैयदना अबू बकर रज़ियल्लाहु अन्हु वर्दा आकर कहते हैं अल्लाह के नबी अलैहि सलातु वसलाम मुसलमान मदीना की तरफ हिजरत कर रहे हैं, मुझे भी इजाजत है मैं भी हिजरत कर लूं? आपने कहा अबू बकर इंतजार करो, अन करीब हो सकता है अल्लाह मुझे भी हिजरत की इजाजत दे दे। अबू बकर तू मोहम्मद का हिजरत में साथी बनेगा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। सफर पे जब निकलते हो आप, वो जहाज का हो, ट्रेन का हो, बस का हो, आपके दिल से क्या दुआ निकलती है? अल्लाह कुछ साथ वाली सीट पे बंदे का पुत्र बैठा हुआ है, यही दुआ निकलती है। एक बंदा सिगरेट नहीं पीता, उसे सिगरेट से धुएं से नफरत है, वो स्टेशन पे जाते दुआ करता अल्लाह साथ कोई स्मोकिंग वाला ना बैठा हो, दिमाग खराब कर देगा मेरा। किसी ने ये दुआ भी की अल्लाह सबसे गंदा बंदा सफर में मेरा साथ हो, की ये दुआ? अच्छा साथ मिल जाए। जब सफर खत्म होता है ना तो सफरी दोस्त जो होते हैं वो एक दूसरे से क्या कहते हैं, जी बड़ा मजा आया जी, पता ही नहीं लगा सफर खत्म हो गया, आपके साथ सफर करके बड़ी खुशी हुई, मेरी खुशनसीबी है कि मुझे सफर में अच्छा साथी मिल गया। मोहम्मद करीम हिजरत का सफर करने लगे हैं, अबू बकर सिद्दीक की जात पे एतराज करने वालों, अबू बकर सिद्दीक के बारे में अपनी नापाक गंदी खबीज जबानों को दराज करने वालों, अबू बकर तो वो है जिसको मुस्तफा कह रहे हैं, औरों को हिजरत करने दो तुम रुक जाओ, करीब है अल्लाह मुझे भी हिजरत की इजाजत दे दे, और जब मुझे हिजरत की इजाजत मिलेगी अबू बकर तो मोहम्मद के साथ रहेगा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। क्या शान सैयदना अबू बकर की, मक्का में थे तो मुस्तफा के साथ, हिजरत में थे तो मुस्तफा के साथ, गार में थे तो मुस्तफा के साथ, दुनिया में थे तो मुस्तफा के साथ, दफन हुए तो मुस्तफा के साथ, उठेंगे मुस्तफा के साथ, हौज़े कौसर पे मुस्तफा के साथ, रब की जन्नत में मुस्तफा के साथ सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। ये तो वो हस्ती है जिसको अपने सफर का साथी मोहम्मद करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने चुना। अबू बकर खुश होते हैं और कहते हैं अल्लाह के नबी आपको उम्मीद है कि अल्लाह आपको भी इजाजत दे देगा? कहा हां। उसी वक्त से सफर की तैयारियां शुरू कर लेते हैं। दो ऊंटनी अबू बकर सिद्दीक तैयार करते हैं सफर के लिए। कुरैश दारू नदवा में इकट्ठे होते हैं, प्लानिंग करते हैं कि मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नऊज़ु बिल्लाह शहीद कर दिया जाए, और हर कबीले का एक नौजवान इस कार्रवाई के अंदर शरीक हो ताकि मुस्तफ़ा अलैहि सलाम के खानदान वाले किस किस कबीले से जंग लड़ेंगे। हर कबीले का एक बंदा होगा तो खून सब पे आ जाएगा। वो अपना प्रोग्राम बनाते हैं, जिब्राइल अलैहि सलाम आकर मुस्तफ़ा अलैहि सलाम को खबर देते हैं कि कुफार ने ये प्रोग्राम बनाया है आपको घेरा डालने का, और अल्लाह आपको हिजरत की इजाजत देता है। आज रात अपने बिस्तर पे आप ना सोएं, अपने बिस्तर पे अली को सुलाएं रज़ियल्लाहु अन्हु वर्दा। सैयदना अबू बकर सिद्दीक एक शख्स को उजरत पे रास्ता दिखाने के लिए अपने साथ लेते हैं। ये पॉइंट नोट करना, इसके आखिर पे एक नतीजा भी निकालूंगा। अबू बकर सिद्दीक मदीने का राह दिखाने के लिए एक शख्स को उजरत पे रखते हैं, मोहम्मद करीम अपने बिस्तर पे सैयदना अली रज़ियल्लाहु अन्हु वर्दा को सुला देते हैं। रात को कुफार आते हैं, इमामुल अंबिया अलैहि सलातु वस्सलाम के घर का घेरा करते हैं, घर का घेराव करते हैं, और अल्लाह के हबीब अलैहि सलातु वस्सलाम की घात में बैठ जाते हैं। वो चाहते हैं कि मुस्तफ़ा अलैहि सलातु वस्सलाम को नऊज़ु बिल्लाह कत्ल कर दिया जाए। मालिक फरमाता है वो अपनी प्लानिंग करते हैं और रब अपनी तदबीर करता है, और लोगों की तदबीरें बर्बाद हो जाती हैं, रब का अमर गालिब रहता है।
सैयदना अली को बिस्तर पे सुलाया गया। अबू बकर सिद्दीक सफर में मुस्तफा अलैहि सलातु वस्सलाम के साथ निकले। अल्लाह के नबी अलैहि सलातु वस्सलाम बाहर आते हैं, मट्टी वो घेरा डालने वाले काफिरों के ऊपर फेंकते हैं। कुरान हकीम उस मंदर को बयान करता है, वजअलना मिन बैनि अयदीहिम सद्दा वमिन खल्फिहिम सद्दा फअग्शैनाहुम फहुम ला युबसिरून। हमने इनके आगे रुकावट खड़ी कर दी, इनके पीछे रुकावट खड़ी कर दी, बस हमने इन्हें ढांक लिया और वो नहीं देख रहे थे। अल्लाह के हबीब अलैहि सलातु वस्सलाम अपने साथी अबू बकर सिद्दीक के साथ गारे थोर तक पहुंच जाते हैं। बिस्तर पे कौन सोया? सैयदना अली। सफर का साथी कौन बना? अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह अन्हु वर्दा। एक जाकिर सैयदना अली को अल्लाह बनाने की नाकाम कोशिश करते हुए कहता है कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, अली आज की रात बिस्तर पे सो जाओ। हजरत अली ने कहा, और नऊज़ु बिल्लाह, सैयदना अली बरी हैं इनके इस झूठ से। सैयदना अली ने ऐसा नहीं कहा। इनके पास जो आवाज आई है वो आपने इनकी सुनी होंगी ना गुफ्तगू। हम कहते हैं कुरान की ये आयत है, हदीस के अंदर यूं आया है, और इनके पास क्या होता है, आवाज पई आंदी है, आवाज पई आंदी है। वो पहाड़ी के पीछे शैतान खड़ा आवाज दे रहा होता है, जाकिर उसको सुन के आगे सुना देता है। कहा सैयदना अली ने, अल्लाह के नबी आज रात आप मुझे बार बार कह रहे हो अली मेरे बिस्तर पे सो जा, अली मेरे बिस्तर पे सो जा। मैं सोऊं या ना सोऊं, मैं आपके बिस्तर पे हूं, मैं जानू, अहले मक्का जाने, कुरान जाने, दीन जाने, बैतुल्ला जाने, अमानतें जाने, आप जाएं, सोने की तलकीन बार बार मुझे क्यों करते हैं? बकौल जाकिर के अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुस्कुरा कर कहा, अली मुझे तो कोई मसला नहीं है, तू सो या जागता रहो। अल्लाह कहता है अली को सुलाओ, अल्लाह कहता है अली को सुलाओ। सैयदना अली ने कहा, अल्लाह के नबी मैं तो कभी सोया ही नहीं। कहा अली, अगर तू सोया होता आज मैं सुलाता भी ना। कहा फिर आज क्यों जोर दे रहे हो, सो जाओ। कहा अल्लाह ने कहा है अली को सुलाओ, क्योंकि अल्लाह की शान है, ला तखुदुहू सिनतुन वला नौम। अल्लाह को न नींद आती है न ऊंग आती है। नऊज़ु बिल्लाह सुम्मा नऊज़ु बिल्लाह, नकले कुफर कुफर नबाशिद। उस जालिम ने कहा, अल्लाह कहता है अगर अली ना सोया तो मेरी तौहीद को खतरा है। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन, ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह। अली ने कहा, अल्लाह कैसा खतरा, या रसूल अल्लाह कैसा खतरा? कहा ना अली सोता है ना अल्लाह सोता है, आज की रात अली को सुला दो ताकि लोगों में फर्क हो जाए, लोगों को यकीन हो जाए अल्लाह वो है जो कभी नहीं सोता, अली वो है जो सिर्फ हिजरत की रात सोया था, वगरना ये भी नहीं सोता। हिजरत की रात उसने पाक फरमाया ने, या अली जी मौला आज मेरे बिस्तर से समझा, मौला मैं ते कदी सुता ही नहीं, जे अगे सुता होंदा आज मैं समझदा भी ना, ते मौला आज क्यों जोर देंदे हो समवाज, मेरे रुक नाल ही तुहाडा मकसद हाले, मैं घर छोआ किसी दी मजाल नहीं, कोई नेड़ियों लंघ जाए तो सा जाना है, बेशक जाओ अल्लाह दे हवाले, अल्लाह दे हिस्सो अमान च, मैं जाना घर जाने, कुनबा जाने, बिरादरी जाने, शहर जाने, काबा जाने, कुरान जाने, जहान जाने। तो सजाओ समय दे क्यों आवाज आई है, मेरा वीर मैनू तेरी कसम मैं ते नहीं समझदा, बेशक चुप करके प्यारा है मगर अल्लाह जोर प्या देंदा है आज समा दे, जे अली ना सुता मेरी खुदाई नू खतरा, अगर सौ जाए मेरी तौहीद भी बचदी है, ते मुहम्मद दी नबुव्वत भी बचदी है, जिस दी ईद एक नींद, बड़ी तवज्जो, जिस दी एक रात दी नींद तहफ़ज़े नबुव्वत हो तौहीद करे उसनू आहदन अली।
जन्म अदम नाल प्यारे मैं एक फिक्रा सुनाई वन्या चलो लुत्फ से उठाई लैसन जेडे पढ़े लिखे लोग हैं और बहुत बड़े मुर्शिदा लिखा होया जुमला है मैं आम आम मामूली बंदियां दी फिक्र नहीं करी इस्तेमाल कीते उन्हें आख्या रसूल अल्लाह ने फरमाया याली सौ जा अल्लाह प्यादा है समा अली मौला हंस के आ जाने अल्लाह इतना क्यों जोर देंदा है समन से आधा मेरी तौहीद नु खतरा कैसा खतरा रसूल पाक मुस्करा के आ जाने या अली तू भी जानना है कुरान तारीफ है अल्लाह दी ला ताखुज़ुहु सिनातुन वला नौम अल्लाह ओ है ना कदी उ गया है ना कदी सुता है जागना है जज बैठे हो अल्लाह ओ है उसकी तारीफ है अल्लाह उस नुवादेन जेड़ा ना ऊंगे ना समे कदी ना समे तू भी ना कदी समे आए ना कदी ऊंगे आए लोगा नु पाक हो वैसी अली अल्लाह है आज साओं के दस दे अली अलग अल्लाह अलग जेड़ा कदी नहीं सुता हो अल्लाह है जेड़ा हिजरत दी राह सौ गया हो अली है ظالمو رب کے بندوں کو رب کا شریک بنانے والو اس جبار اور قہار رب کے عذاب سے تمہیں ڈر نہیں لگتا علی اللہ نہیں ہے علی میں اللہ والی صفات نہیں ہے علی انسان ہے علی آدم کے بیٹے ہیں علی اللہ کی مخلوق ہے علی اللہ کے منگتے ہیں علی اللہ کے سوالی ہے علی اللہ کے محکوم ہے अली अल्लाह का अब्द है उसको अल्लाह बनाने की कोशिशें करके कलमा पढ़ने वालों में शिर्क अकबर की लानत को दाखिल ना करो यह झूठ का पलंदा है कि अली कभी नहीं सोए सैयदना अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह अन्हु वर्दा गार तक पहुंचते हैं अबू बकर की मोहब्बत प्यारे हबीब के लिए कहते हैं अल्लाह के हबीब आप रुक जाइए पहले गार में मुझे दाखिल होने दीजिए क्यों अल्लाह के नबी अगर कोई नुकसान पहुंचाने वाली चीज हो आप बच जाओ मैं उसका शिकार हो जाऊं मैं आप पर कुर्बान हो जाऊं आप इंतजार कीजिए सैयदना अबू बकर गार में दाखिल होते हैं गार की सफाई करते हैं अपनी चादर को फाड़ते हैं गार के सुराखों को बंद करते हैं और सुराख जो बच जाता है उसमें अपने पांव की एड़ी को रख देते हैं अपनी गोद को बिछा देते हैं और कहते हैं मुस्तफा आइए अबू बकर की गोद में सो जाइए मुस्तफा अबू बकर की गोद में लेट के सो जाते हैं ऐसे सजते हैं जैसे रेहल पे कुरान सजता है यह हिजरत का सफर है अबू बकर साथी है गार का अबू बकर साथी है सफर के ऊटनी अबू बकर की माल अबू बकर का खादिम अबू बकर का ऊटनियों का दूध अबू बकर का खबर पहुंचाने वाला बेटा अबू बकर का गोद अबू बकर की आराम मोहम्मद रसूलुल्लाह कर रहे सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कोई जहर वाली चीज काटती है सैयदना अबू बकर की एड़ी पे अबू बकर तेरी इज्जत पे मेरे मां बाप कुर्बान हो जाएं, तेरी शान पे मेरे बच्चे कुर्बान हो जाएं। रब ने तुझे क्या मोहब्बत मुस्तफा अता की थी काटने वाला काट रहा है लेकिन अबू बकर की टांगों में हरकत नहीं हो रही कहीं इन टांगों को हिलाने से मोहम्मद की नींद ना खराब हो जाए सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दर्द की शिद्दत से आंखों से आंसू गिरते हैं मुस्तफा जागते हैं पूछते हैं अबू बकर क्यों रो रहे हो कहा अल्लाह के हबीब अलैहि सलातु वस्सलाम कोई चीज काट रही है आप अपना लुआब दहन उस पर लगा देते हैं फरमाते हैं ऐसे आराम आया गोया कभी किसी चीज ने काटा ही नहीं था रात हुई अबू बकर का गुलाम बकरी लेके आता है और उन बकरियों से दूध निकालकर मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पिलाता है सुबह होती है कुफार बिस्तरे मुस्तफा अलैहि सलाम पे सैयदना अली को पाते हैं हजरत अली को मारा जाता है घसीट के काबे तक लाए जाते हैं
पूछा जाता है मुस्तफा अलैहि सलाम का। सैयदना अली राज लीक आउट नहीं करते अपने हबीब का, अपने आका का, अपने नबी का। अबू जहल और उसकी पार्टी क्या कहती है जरा जुमले सुनना, और शान सिद्दीक अकबर के बारे में गंदी जुबानें दराज करने वालों को ये जवाब देना। कुफार मक्का जब सैयदना अली से कुछ ना उगलवा सके, कुछ ना कहलवा सके, तो फौरन कहते हैं अगर मोहम्मद का पता लग सकता है तो अबू बकर के घर से लग सकता है। काफिर भी यह जानता था जहां मोहम्मद होंगे वहां अबू बकर होंगे, जहां अबू बकर होंगे वहां मोहम्मद होंगे सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अबू बकर सिद्दीक के दरवाजे पे आते हैं आने वाले, दरवाजा बजता है, सैयदा अस्मा निकलती है, अबू जहल पूछता है मोहम्मद कहां है, तेरा बाबा कहां है? वो कहती है मैं नहीं जानती। उस जालिम का हाथ उठता है सैयदा के चेहरे पे पड़ता है, वो जुबाने हाल से कहती है गलत समझा है सिद्दीक की बेटी को, ये गर्दन कटवा सकती है, आका का राज लीक आउट नहीं कर सकती। अबू जहल भी कहता है लोगों ये अबू बकर की बेटी है, इसके टुकड़े किए जा सकते हैं, इसकी जुबान नहीं खुलवाई जा सकती। ऐलान कर देते हैं जो अबू बकर और मोहम्मद अलैहि सलातु वस्सलाम की खबर देगा उसके लिए ऊंटों का ऐलान है, उसको इनाम दिया जाएगा, इनामात से नवाजा जाएगा। जाओ तलाश करो अबू बकर को, तलाश करो और मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तलाश करो। तलाश करने वाले, खुरा निकालने वाले, कदमों के पीछे चलने वाले गार तक आ जाते हैं, गार के दहाने पे पहुंचते हैं और वो कहता है यहां आने के बाद खुरा गायब हो गया है, पांव का निशान गायब हुआ है, यहीं कहीं होंगे। सैयदना अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु अन्हु वर्दा काफिरों को देख लेते हैं, आंखों से आंसू टपकते हैं, गमनाक हालत में कहते हैं या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये कुफार आ गए हैं, अगर ये अपने कदमों की तरफ देख लें तो ये हमें पा लेंगे। अल्लाह के हबीब मुझे अपनी जान की फिक्र नहीं आपकी जान की फिक्र है, मैं आप पे कुर्बान हो जाऊं मेरे आका, ये दुश्मन हम तक पहुंच चुके हैं, आइए अबू बकर सिद्दीक की शान में मोहम्मद करीम के जुमलों को सुनिए। अल्लाह के हबीब अलैहिस सलातु वस्सलाम फरमाते हैं अबू बकर परेशान क्यों होता है, इन्नल्लाह माना अल्लाह हमारे साथ है। मोहम्मद करीम ने ये नहीं फरमाया अबू बकर परेशान क्यों होता है, इन्नल्लाह मई अल्लाह मेरे साथ है, कहा नहीं अबू बकर इन्नल्लाह माना, जैसे अल्लाह मेरे साथ है वैसे तेरे साथ है। कौम मूसा ने कहा था लश्कर फिरौन को देखकर, मूसा अलैहि सलातु वस्सलाम मारे गए, आगे समंदर है, पीछे फिरौन लश्कर लेकर पहुंच चुका है। मूसा अलैहि सलाम ने कहा था हरगिज नहीं अल्लाह मेरे साथ है। मूसा अलैहि सलाम ने क्या कहा था, अल्लाह मेरे साथ है। कुफारे मक्का जब गार के दहाने पर पहुंचे, प्यारे हबीब के प्यारे लबों में हरकत हुई, कहा अबू बकर इन्नल्लाह माना अल्लाह हमारे साथ है, उन दो के बारे में तेरा क्या ख्याल है जिनका तीसरा अल्लाह होता है। मोहम्मद करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने प्यारे साथी के साथ गार के अंदर आराम करते हैं। दोशंबा की रात को अब्दुल्ला नामी जो रास्ता दिखाने वाला साथ लिया था वो अबू बकर की ऊंटनियों को लेके आ जाता है, मदीने का सफर शुरू होता है। दौरान सफर अब जरा सोचिएगा, इस हदीस पे गौर कीजिएगा, रास्ता दिखाने के लिए किसको साथ लिया, अब्दुल्ला नामी शख्स को। हमारे यहां क्या कहा जाता है, पीर साहब भी आलमुल गैब हैं, मलंग भी आलमुल गैब हैं, बाबा जी को भी सारा पता होता है, पीरों को सारा पता होता है, पीर बैठता मुल्तान शरीफ में है और उसे मदीने का भी पता होता है।
पूरी दुनिया को पीर बाबा अंगूठे के नाखून की तरह देखता है। इमदादुल्ला मुहाजर मक्की साहब अपनी किताब शमाइम इमदादिया में लिखते हैं, पीर अब्दुल कादिर जेलानी बैठे हुए थे नजरे बसीरत से, दिल की आंख से नजरे बसीरत से देखा करीब किसी समंदर में जहाज गरक हो रहा था। ये समंदर के अंदर नहीं है, ये किनारे पर भी नहीं है, समंदर से दूर खुश्की पे हैं, लेकिन इन्हें पता लग गया कि समंदर में जहाज गरक हो रहा। तवज्जाए बातनी से ही डूबते हुए जहाज को पार लगा दिया, मोडा देन दी भी लोड़, वहां जाने की भी जरूरत नहीं पड़ी, दिली तवज्जा से बातनी तवज्जा से डूबते हुए जहाज को खींचा पार लगा दिया। और बैठे बैठे इनको इल्मे गैब हो गया कि जहाज डूब रहा है। अरे करोड़ पीर अब्दुल कादिर जेलानी हो, अबू बकर के मकाम पर करोड़ों जेलानी भी मिलके उसकी शान के बराबर नहीं हो सकते। एक मुस्तफा है अलैहि सलातु वस्सलाम और एक धरती का सिद्दीक अकबर है। रास्ता दिखाने के लिए अब्दुल्ला नामी शख्स को लिया। तुम्हारे पीर साहब को इल्मे गैब हो जाता है, अबू बकर सिद्दीक को इल्मे गैब नहीं हुआ, कौन सा रास्ता जाएगा, क्यों लिया? सफर शुरू होता है, रास्ते में उम्मे मैबत के घर पहुंचते हैं, उसके खेमे को देखते हैं, पूछते हैं तेरे घर में कुछ खाने को है? वो जवाब में कहती है बकरियां बहुत दूर चरने के लिए गई हैं, घर में तो कुछ नहीं है। कहा ये बूढ़ी बकरी एक बंदी है, अगर तू इजाजत दे तो इसी का दूध निकाल ले। वो बात सुनती है हैरान होती है कि ये तो ना दूध देती है ना चल सकती है, इसको घर में छोड़ा ही इसलिए गया है कि ये चलने के काबिल, रेवण का साथ देने के काबिल नहीं है। कहने लगी ये तो दूध नहीं देती। कहा अगर तू इजाजत दे तो हम कोशिश कर लें। मुस्तफा अलैहि सलातु वस्सलाम बर्तन मंगाते हैं, बिस्मिल्लाह कह के अपने मुबारक हाथों को बकरी के थनों को लगाते हैं, थन दूध से ऐसे भर जाते हैं जैसे आज ही का इंतवार था। घर के बड़े बर्तन को दूध से मुस्तफा भर देते हैं, मुस्तफा घर के बर्तन को दूध से भर देते हैं। अब्दुल्ला नामी शख्स को पिलाया जाता है, अबू बकर सिद्दीक को पिलाया जाता है, घर वालों को पिलाया जाता है, फिर मोहम्मद पीते हैं सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। हम क्यों तुम्हें हर वक्त एक ही आवाज़ सुनाते हैं, लोगों अपनों को छोड़कर हमारे को पकड़ लो, अपने बाबों से रिश्ता तोड़कर उससे रिश्ता जोड़ो जो हमारे भी आका थे, हमारे भी इमाम थे, कायनात के इमाम थे, हमारे ही इमाम न थे अंबिया के भी इमाम थे। थे कैसे? जो अपने गुलामों को पहले पिलाया करते थे, खुद बाद में पिया करते थे। जिनको तुमने पकड़ा है मेरे मुस्तफा को छोड़कर, उनकी हालत क्या है? पीर का घर तो रोशन है बिजली के कुमकुमों से, मुरीद को मुयस्सर नहीं मट्टी का दिया भी। ये मेरे आका हैं, ये मेरे इमाम हैं, ये मेरे कायद हैं, ये मेरे रहबर हैं, ये मेरे मुर्शिद हैं, जिनकी तरफ हम पुकारते हैं। लोगों नमाज पढ़नी है मुस्तफा को देखो, रोजा रखना है मुस्तफा को देखो, हज करना है मुस्तफा को देखो, तलाक देनी है मुस्तफा को देखो, निकाह करना है मुस्तफा को देखो, तिजारत करनी है मुस्तफा को देखो। क्यों कहते हैं? ये अपने गुलामों का ख्याल करने वाले, ये अपने कमजोरों का ख्याल करने वाले। आया था आने वाला, दूध का प्याला लाया था, मुस्तफा के हुजरे में देकर गया था, कहा था आका पता लगा है कई दिनों से आपके अहले बैत भूखे हैं, ये दूध का एक प्याला है पी लीजिए, किसी को नहीं पता, चुपके से लाके आपके हुजरे में दे रहा हूं। मुस्तफा प्याला लेके अपने मुरीदों में आ जाते हैं। अबू हुरैरा फरमाते हैं मुस्तफा के हाथ में प्याला देखकर मेरी आंखों में चमक पैदा हो जाती है, कई दिनों का तो मैं खुद प्यासा भूखा था,
मैं कहता हूं लब्बैक या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मुझे दूध का प्याला मेरे आका ने दिया, मैंने लिया, करीब करने लगा, कहा अबू हुरैरा अभी नहीं, पहले जाओ मोहम्मद के बाकी मुरीदों को पिला कर आओ सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। कहा मैं असहाबे सुफा को पिलाना शुरू कर देता हूं, जब पहले ने मुंह को लगाया मैंने केवल होके देखा मोकते नहीं गया, ये सारा ही पी तो एक प्याला, इतने बंदे मुझे कहां मिलेगा, ये मेरे नबी थे, ये मेरे आका थे, ये मेरे इमाम थे, ये मेरे कायद और रहबर थे। एक को पिलाया, दूसरे को पिलाया, सब असहाबे सुफा को पिलाकर प्याले के अंदर एक कतरा भी दूध कम ना हुआ, वापिस लेकर आ गया। ताजदार मदीना ने पूछा अबू हुरैरा कौन बचा है, कहा आका या आप रह गए हो या मैं रह गया हूं, बाकी तो सब ने पी लिया। कहा अबू हुरैरा तू भी पी ले। अबू हुरैरा फरमाते हैं मैंने दिल भर के पिया, मैंने कहा अल्लाह के नबी पेट भर गया, कहा और पी ले, मैंने और पिया, कहा और पी ले, कहा अल्लाह के नबी अब तो यहां नाखूनों तक भी पहुंच गया, भर गया पेट। सबका झूठा मोहम्मद रसूलुल्लाह ने पिया, सबसे आखिर में सारे मुरीदों को पिलाकर, सारे सहाबा को पिलाकर, सबका पेट भरकर जिस मुर्शिद की तरफ हम आपको बुलाते हैं उस आका ने फिर अपने लबों से लगाया। तुमने किनको मुर्शिद पकड़ा है, जो आते हैं एक एक हफ्ता घरों में गुजारते हैं, आते ही ऑर्डर करते हैं शाहजी आगे ने ना तुम्हारी वालदा ना तुम्हारे वालिद, ना बूढ़ा ना जवान ना बच्चा, जितने दिन पीर साहब घर में रहेंगे कोई मंजी पे नहीं बैठेगा, शाह साहब मंजी पे बैठेंगे, तुम जमीन पे बैठोगे, पीर साहब के एहतराम में खलल ना आए। ये घरों में रहते हैं, माल भी ले जाते हैं, इज्जत का जनाजा भी निकाल ले जाते हैं, जो पसंद आती है उस पे भी हाथ साफ कर जाते हैं। सुबह को टेलीविजन वाला खबर चला देता है पीर जाली था, एक ऐसे जाली पीर का वाकया चंद दिन पहले ही हमने देखा। वो एक मुरीद के घर में आया, उसके घर में रहा और फिर उसकी बेटी के साथ बदकारी की, उसको तावीज के नाम पे बेहोश करने वाली दवाई पिलाकर उसके घर के जेवर भी ले गया, इज्जत भी ले गया। मुताबिक नारोवाल के इलाका शाह गरीब में पीर सूफी गुल हुसैन ने चंद रोज कबल बीए की तालबा 21 साल सलमा को घर में अकेला पाकर इसे नशावर मशरूब पिलाकर घर से नकदी और जेवरात समेत इसे अगवा करके लाहौर ले गया। इस दौरान मुलजिम ने लड़की को ज्यादती का भी निशाना बनाया। मुलजिम ने एतराफी बयान में बताया कि गुज़िश्ता 6 माह से सलमा के घर आता जाता रहा है और इसे घर में अकेला पाकर इसे बेहोशी की हालत में लाहौर ले आया और इसे ज्यादती की। मुलजिम ने बताया कि वो पहले भी इस तरह की मुतादिद वारदातें कर चुका है। पुलिस ने मुलजिम के कब्जे से असलाह और नकदी बरामद करके मुकदमा दर्ज कर लिया है। बच्ची नू मस्जिद तवीज पिला के जिस जेवरात से ते रकम से जो नाल लै गया जेवरात दे अपना तवीजा दे असर दे विच पानी में कुछ फूंके मार के मुझे पिला दिया और उसके बाद मुझे समझ नहीं आया मुझे क्या करना है। मुतासा लड़की का कहना है कि वो इस वाकये से शदीद मुतासर हुई है, इसने अपने मुस्तकबिल और अपने घर के लिए जो ख्वाब देखे थे वो सब चकनाचूर हो गए। बीए की स्टूडेंट हूँ मैं, पढ़ लिख के कुछ बनना चाहती थी, मेरे बहुत से ख्वाब थे, बहुत कुछ करना चाहती थी मैं अपने माँ बाप के लिए सहारा बनना चाहती थी, पर उसने मेरा कैरियर बर्बाद कर दिया, मेरी जिंदगी बर्बाद कर दी। इन इज्जतों के डाकुओं से बचो, इन इज्जत के लुटेरों से बचो, आओ इज्जत के रखवाले मोहम्मद रसूलुल्लाह के दर पे आ जाओ, जिसने अपनी बच्चियों की इज्जतें, अपनी कौम की इज्जतें, अपने मानने वालों की ही इज्जतों की हिफाजत नहीं की, गैरों की बच्चियों की इज्जतों की हिफाजत की। मोमिनों की मां आयशा फरमाती हैं, एक यहूदिया पर एक यहूदी ने हाथ डालना चाहा, उसने उसको वास्ते दिए अपने मजहब के, वास्ते दिए हम किताब होने के, डराती रही, रोती रही, बचने की कोशिश करती रही और जब उसके हाथ आगे बढ़ते रहे उसको सामने मोहम्मद का दरवाजा नजर, मुस्तफा का दर नजर आया, वहीं से आवाज लगाई ए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम,
ये जालिम मेरी इज्जत पे हाथ डालना चाहता है। मोमिनों की मां कहती है, मुस्तफा ने अपनी चादर को एक हाथ से संभाला और वहीं से कहा, बेटी सबर कर, तेरा मोहम्मद आ रहा है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। वो इज्जतों के रखवाले मुस्तफा, वो इज्जतों की गैरत को दिलों में जगाने वाले मुस्तफा। मुस्तफा को छोड़कर लसूड़ी शाह, नूरी बूरी शाह के पीछे दौड़ने वालों, ये तुम्हारे हैं जो इज्जतों के भी डाकू हैं, माल के भी डाकू हैं, ईमान के भी डाकू हैं, तौहीद के भी डाकू हैं। इनके दर से अपने दामन को तोड़ो, मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दर से अपने दामन को जोड़ो। उम्मे माबद को दूध पीने के बाद उसके घर के बर्तनों को दूध से भर के मोहम्मद देकर अपने सफर पर रवाना हो जाते हैं सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। उसका खामिद घर में आता है, घर के अंदर दूध के भरे हुए बर्तनों को देखता है, कहता है ये दूध कहां से आया, दूध वाला जानवर तो घर में न था। उसकी जोजा कहती है, क्या बताऊं, कोई आया था, उसके हुसन का क्या कहना, उसके कलाम करने के अंदाज का क्या कहना, उसकी खामोशी के प्यार का क्या कहना, उसके मुबारक हाथ इस बूढ़ी बकरी के थनों पर लगे, ये सारा दूध इसी बकरी का है। कहा, अल्लाह की कसम मुझे लगता है ये तो वही कुरेशियों का नबी है, मुझे अल्लाह ने मौका दिया तो मैं भी इसी के मुरीदों में शामिल हो जाऊंगा। मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हिजरत का सफर तय कर रहे, सुराका आपके पीछे दौड़ता हुआ आता है। अल्लाह के हबीब अलैहि सलातु वस्सलाम के साथ ही सैयदना अबू बकर कहते हैं, अल्लाह के नबी, ये अल्लाह का दुश्मन आ पहुंचा। अल्लाह के हबीब अलैहि सलातु वस्सलाम अपने रब से दुआ करते हैं, उसका घोड़ा फिसलता है, वह फिर उठता है, फिर दौड़ता है। मुस्तफा फिर दुआ करते हैं, फिर उसका घोड़ा फिसलता है, वो फिर उठ के दौड़ता है। उसे यकीन हो जाता है कि ये वो है जिसकी हिफाजत अर्श वाला कर रहा है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अमान लिखवाता है, मेरे लिए अमान लिख दो, जब आप गालिब आ जाओगे तो मेरे लिए अमान लिख दो। और कहता है, आप फिक्र ना करो, मैं इस तरफ कुरैशियों को नहीं आने दूंगा, जो इस तरफ आ रहा होगा मैं उसको लौटा दूंगा, कि ये सारा रास्ता मैं देख आया, इस तरफ मोहम्मद करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नहीं गए। दोशंबा 8 रबीउल अव्वल को मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कुबा में दाखिल होते हैं। अहले मदीना रोजाना मदीने से बाहर आकर आपका इंतजार करते हैं, और जब सूरज अच्छी तरह चढ़ जाता है, सूरज की तपिश बढ़ जाती है, तो फिर वापस लौट जाते हैं। एक दिन लोग वापस जा चुके, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आ रहे, एक यहूदी अपने दरख्त पे चढ़ा हुआ, उसने वहां से आते हुए को देखा तो आवाज लगाकर कहा, अहले यसरब, ये तुम्हारा नसीब जिसका तुम इंतजार रोजाना करते थे, वो सामने मोहम्मद रसूलुल्लाह आ रहे हैं सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। लोग अपने हथियारों से लेस होकर दौड़ते हैं, भागते हैं आपके इस्तकबाल के लिए। कुबा के उतरने में के बाद आप खामोश बैठ जाते हैं, और आपके साथ ही सैयदना अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु अन्हु वर्दा बैठ जाते हैं। देखिए हमारे आका की सीरत को, देखिए हमारे आका की किरदार को, देखिए हमारे आका की इज्जत को। जिन लोगों ने मोहम्मद करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नहीं देखा, वो आते हैं सैयदना अबू बकर सिद्दीक को सलाम करके बैठ जाते हैं, और समझते हैं यही रसूलुल्लाह है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने साथियों के दरमियान बैठे थे ना, बाबा जी को देखकर उल्टे कदमों जाने वालों के पीर जी नू कांड ना होवे, शाह जी नू कांड हो गई तो पता नहीं अजाब ही आ जाएगा। वो एक मुरीद अपने पीर साहब को मोटरसाइकिल पे बिठा के अपने गांव में लेकर गया, जब मजलिस सज गई, सोफे सेट लग गए, पीर साहब सोफे पे बैठ गए, इस मुरीद को याद ना रहा, बेध्यानी के अंदर उसकी तरफ से कमर करके गुजर गया, तो सारे मुरीद कहने लगे, ओ गुस्ताख,
तो इन्हों नहीं पता शाह जी बैठे ने, कमर करके जा रहा है, बेअदबी करके जा रहा है। उसने कहा एडे औखे ना हो, वो 2 घंटे मोटरसाइकिल पे मेरी कंड मगरी बैठा रहा है, उदो यदि बेअदबी कोई नहीं हुई, होने नहीं, बनाई हुई बेअदबिए और बनाए हुए अंदाजे। लोग आ रहे हैं, अबू बकर को सलाम करके बैठ रहे हैं और समझ रहे हैं यही अल्लाह के रसूल है। जब सूरज चढ़ता है, धूप फैलती है, सैयदना अबू बकर खड़े होकर अपनी चादर से मुस्तफा के प्यारे जिस्मे मुबारक पर छांव कर लेते हैं, तब लोगों को पता लगता है ये आका है, ये गुलाम है। तुमने किसको छोड़ दिया और किसके पीछे चल पड़े, किसके दर से दामन को तोड़ लिया और किसको अपना इमाम और कायद, अपना रहबर बना लिया। मोहम्मद करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 4 दिन तक यहां पर क़याम करते हैं, मस्जिद की बुनियाद रखते हैं, नमाजें पढ़ते हैं। 5वां दिन जो जुमे का दिन था, इस दिन अल्लाह के हुक्म से सवार होते हैं, सैयदना अबू बकर सिद्दीक आपके पीछे बैठते हैं और मदीने की तरफ सफर शुरू हो जाता है। आप मदीने में दाखिल होते हैं, मदीने की गलियें अल्लाह की हमद व सना की तस्बीहात की बुलंदी आवाजों से गूंज उठती हैं। मदीने वालों की बच्चियां अपनी छतों पर अपने रब की हमद के तराने गाती हैं, मुस्तफा अलैहि सलाम का इस्तकबाल करती हैं और उनकी जुबान से आवाज़ गूंजता है, तला अल बद्र अलैना, ये चांद आज हमारे ऊपर तलु हुआ है, हमारे आंगन में चांद चमका है। और चांद का मुकाबला मुस्तफा के साथ, ये भी कोई इंसाफ है? एक सहाबी ने देखा था मेरे नबी मस्जिद नबवी की कच्ची जमीन पर बैठे थे, आसमान पर 14वीं का चांद चमक रहा था, उसने उस चांद को देखा, फिर मुस्तफा के मुखड़े को देखा, फिर उस चांद को देखा, फिर मुस्तफा के मुखड़े को देखा और बिलाखिर पुकार उठा, नबी का मुकाबला चांद के साथ, ये भी कोई इंसाफ है? उसके मुंह पे छाइया, मोहम्मद का चेहरा साफ है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। कई भाइयों ने बड़े मोहब्बत से सुभान अल्लाह कहा है, गर्दन हिलाई है, मेरे नबी का ये प्यारा मुखड़ा दाढ़ी के साथ था या शेव करके था? अल्लाह के लिए सोचना, क्या हमें मुस्तफा के मुखड़े से प्यार है या यहूदो नसारा के मुखड़े से प्यार है? मदीना गूंज उठता है हम तो सना की तस्बीहात से, अल्लाह की तस्बीहात के आवाजों से बुलंद होता है, गलियां गूंजती हैं, प्यारे हबीब का इस्तकबाल होता है। आप जहां से गुजरते हैं, लोग आपकी ऊंटनी की मुहार पकड़ के अपने घर आने की दावत देते हैं। प्यारे हबीब फरमाते हैं, जुमलों को याद रखना, इसको छोड़ दो, इस ऊंटनी को छोड़ दो, ये अल्लाह की तरफ से मामूर है। ऊंटनी वहां जाके बैठ जाती है जहां आज मस्जिद रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, फिर उठती है, फिर चक्कर लगाती है, अबू अय्यूब अंसारी रजी अल्लाह अन्हु के घर के सामने बैठ जाती है। अबू अय्यूब अंसारी भागते हैं, मुस्तफा का सामान लेके अपने घर को तोड़ लगा देते हैं। बाकी लोग कहते हैं अल्लाह के हबीब आप हमारे घर तशरीफ लाइए। मुस्तफा अलैहि सलातु वस्सलाम फरमाते हैं, जहां मुसाफिर का सामान जाता है मुसाफिर भी वहीं जाता है। रुक जाइए इस मौके पर, अल्लाह के नबी जब मदीना पहुंचे किसके घर गए जी? अबू अय्यूब अंसारी के घर गए। अल्लाह के नबी जब अबू अय्यूब अंसारी के घर थे तो मदीने में किसी और घर में जी? जिन भाइयों का दावा है अल्लाह के नबी हाजिर नाजिर हैं, सुना है हर आशिक के घर तशरीफ लाते हैं, हमारे घर में भी हो जाए चरागा या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हर वक्त हर किसी के घर में मौजूद हैं, हाजिर और नाजिर हैं। याद कर लीजिए मेरे जुमलों को, जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में हाजिर नाजिर का अकीदा रखता है, हकीकत में वो हिजरत का मुनकर है। वगरना सोचिए, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब अपने घर में थे, बिस्तर पे अली को अभी नहीं लिटाया था, जिब्राइल अभी नहीं आए थे, मट्टी फेंकते हुए घर से नहीं निकले थे, जब मुस्तफा घर में थे तो गारे सोर में मुस्तफा नहीं थे, जब गारे सोर में आए तो मुस्तफा मक्के में अपने घर में
नहीं थे। जब गारे सौर को छोड़ा सफर शुरू किया, ना अपने घर में थे ना गार में थे, सफर में थे, सुराका पीछे दौड़ रहा था। और जब सफर से बस्ती कुबा में उतरे, उस वक्त ना मक्का में थे ना गार में थे ना रास्ते में थे, कुबा में थे। जब कुबा से निकल के मदीने में आए, ना मक्का में थे ना कुबा में थे ना गार में थे ना सफर में थे। और जब अबू अय्यूब अंसारी के घर में गए, फिर किसी और के घर में अगर हाजिर नादिर होते तो लोग ऊंटनी की मुहार क्यों पकड़ते थे? इसको इस्तेमाल कर लो, नहीं करोगे तो जंग लग जाएगा। ये इस्तेमाल के लिए रब ने दी है। अगर नबी हर वक्त हर जगह हाजिर नादिर है तो अबू अय्यूब अंसारी को क्या शान मिली? नबी तो मदीना में पहुंच के हर सहाबी के घर में थे, अगर हाजिर नादिर है तो हर सहाबी के घर में हुए ना। फिर अबू अय्यूब अंसारी की एक्स्ट्रा शान क्या है कि वो रसूलुल्लाह के मेजबान बने? नबी तो हाजिर नादिर है, हर घर में थे, अबू अय्यूब के पास अकेले तो नहीं थे। जो हाजिर नादिर का अकीदा पेश करता है वो मुस्तफा के सफर का मुनकर है, मुस्तफा की मेराज का मुनकर है, मुस्तफा की हिजरत का मुनकर है, मदीने में अबू अय्यूब अंसारी के घर में होने का मुनकर है। अल्लाह के हबीब अलैहि सलातु वस्सलाम के प्यारे साथी सैयदना अली भी 3 दिन के बाद अल्लाह के हबीब अलैहि सलातु वस्सलाम के पास पहुंच गए, अमानतें लौटा कर आ गए। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मदीना पहुंचकर मस्जिद के लिए वो जमीन खरीदी जिस पर ऊंटनी बैठी थी, यतीम बच्चों की जमीन, उसको खरीदा। उस्मान तेरी अजमतों का क्या कहना, सैयदना उस्मान रजी अल्लाह अन्हुमा ने जमीन खरीद कर प्यारे हबीब अलैहि सलातु वस्सलाम के हाथों जन्नत का सौदा किया। मेरे हबीब ने कहा था, कौन है ये जमीन खरीद के दे दे जिस पर अल्लाह के आखिरी नबी के हाथ से आखिरी मस्जिद बनने वाली है, जो ये जमीन खरीद कर देगा मैं उसको रब की जन्नत की गारंटी देता हूं। सैयदना उस्मान खड़े हुए, आका जमीन खरीद के मैं देता हूं, जन्नत मुझे दीजिए। जब मुसलमान आए, मदीना के अंदर मीठे पानी का एक कुआं था जिस पे यहूदी काबिज था। आपने कहा, कौन है ये कुआं खरीद के मुसलमानों के लिए वक्फ कर दे, मीठे पानी का कुआं इसे वक्फ कर दे, मैं उसको रब की जन्नत की गारंटी देता हूं। सैयदना उस्मान उठे, यहूदी को मुंह बोली कीमत देकर वो कुआं खरीद कर आका के पास तशरीफ लाए। या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जन्नत का आपने वादा किया था, कुआं मुझसे लीजिए, जन्नत मुझे दीजिए। इसीलिए सैयदना उस्मान पर जब मदीने के अंदर घेराव हुआ, पानी बंद हुआ, आपके घर का हिसार हुआ, आप छत पर चढ़ के बागियों को पुकार कर कहने लगे, जिस मस्जिद में मुझे जाने नहीं देते, जानते हो ये जमीन किसने खरीदी थी? कहा, उस्मान तूने खरीदी थी। कहा, मेरी खरीदी हुई मस्जिद में मुझे नमाज नहीं पढ़ने देते? आज इतने दिनों का प्यासा हूं, जिस कुएं का पानी मुझ पे हराम किया है, इस कुएं को खरीदा किसने था? कहा, उस्मान तूने खरीदा था। वो उस्मान रजी अल्लाह अन्हु वर्दा जमीन भी खरीद के मस्जिद के लिए दी और कुआं भी खरीद के मस्जिद के लिए दिया। मस्जिद की तामीर हुई जिसकी छत खजूरों की शाखों से और शतीर खजूरों के तनों से बनाया गया। मस्जिद के साथ अल्लाह के हबीब अलैहि सलाम ने 2 हुजरे बनवाए, एक सैयदा सौदा का और एक सैयदा आयशा रजी अल्लाह तआला अन्हा का, क्योंकि यही 2 बीवियां उस वक्त आपके अख्त में थी। आपने हिजरत के इस सफर पे मदीने पहुंचकर अंसार और मुहाजरीन के अंदर भाईचारा कर दिया, एक अंसारी को एक मुहाजर का भाई बना दिया। भाईचारे की वो फवा, वो इस्लामी अखुवत का की बुनियाद रखी जिसके नताइज क्यामत तक नजर आते रहेंगे। ये दीन मोहम्मद अलैहि सलाम है जिसमें भाईचारे की बुनियाद ना रंग है, ना कौम है, ना नस्ल है, ना कबीला है, यहां एक ही बुनियाद है, ला इलाहा इल्लल्लाह। अंसार की खूबी ये थी, वो मुहाजरीन को अपने घर में ठहराते थे, उनकी मेजबानी करने में एक दूसरे से सबकत ले जाते थे उन पे खर्च करने के लिए। और कुरान हकीम की इस आयत का मिस्ताक बने, वल्लजीन तबव्वा उद्दार वल ईमान मिन कबलिहिम युहिब्बून मन हाजर इलैहिम वला यजिदून फी
حاجه مما اوتوا ويؤثرون على انفسهم ولو كان بهم خصاصه. और वो लोग जिन्होंने दार हिजरत में पहले से ठिकाना बनाया और ईमान लाए तो जो उनके पास हिजरत करके आता वो मोहब्बत से उससे मोहब्बत करते और जो उन्हें दिया जाता उसके लिए अपने सीनों में तंगी महसूस ना करते और अपने आप पर औरों को तरजीह देते भले वो खुद तंग दस्त ही क्यों ना होते। उन्हें जरूरत होती लेकिन वो खुशी महसूस करते जब उनके भाइयों को दिया जाता। आपने हर अंसार और मुहाजरीन में भाईचारा करवाया, इस अहद को पुख्ता किया। यह है इस्लाम का निजाम कि यहां पर बुनियाद सिर्फ तौहीद है, ला इलाहा इल्लल्लाह है, ना कौम, ना वतनियत, ना रंग, ना नस्ल, ना जुबान, यहां बुनियाद है तो एक अल्लाह की वहदानियत। इसका नतीजा क्या निकला? अंसारियों ने कहा अल्लाह के नबी हमारे बागात हैं खजूरों के, हम अपने बागात को तकसीम करते हैं, आधा हमें दे दो आधा मुहाजरीन को दे दो। आपने कहा नहीं, ये माल तुम्हारा है अपने पास रखो। कहा अच्छा फिर यूं कर लो, मुहाजरीन से कहो वो हमारे बाग में काम किया करें, खेती बाड़ी किया करें, जब फल आएगा तो फल हम आप इसमें आधा आधा बांट लिया करेंगे। हजरत साद बिन रबी रज़ियल्लाहु अन्हु अर्दा, इनका भाईचारा अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अब्दुर्रहमान बिन औफ रज़ियल्लाहु अन्हु अर्दा से करवाया। सैयदना साद बड़े अमीर, बड़े मालदार, दो बीवियों वाले, बाग भी इनका बहुत बड़ा। कहने लगे अब्दुर्रहमान से मेरी बाग को देख लो, इसको मैं तकसीम करता हूँ, आधा आधा करता हूँ, जो हिस्सा तुम्हें पसंद आए तुम रख लो, जो छोड़ोगे वो मैं रख लूँगा। मेरी दो बीवियाँ हैं, तुम दोनों को देख लो, अभी पर्दे का हुक्म नादिल नहीं हुआ था, तुम दोनों को देख लो, जो तुम्हें अच्छी लगेगी मैं तलाक दे दूंगा, इद्दत गुजरने के बाद तुम उससे निकाह कर लेना। सैयदना अब्दुर्रहमान कहने लगे तुझे तेरा माल भी मुबारक हो, तुझे तेरी बीवियां मुबारक हो। दुल्लूनी आला सूकिल मदीना, मैं ताजर आदमी हूं, मुझे तो मदीने का बाजार बता दो कहाँ है। बाजार में गए, तिजारत की, कुछ ही दिनों में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या देखते हैं कि अब्दुर्रहमान बिन औफ के कपड़ों पर जैसे औरतों की खुशबू ज़ाफ़रान टाइप होती है ये लगी हुई नजर आई। आपने कहा अब्दुर्रहमान ये क्या, ये कैसी खुशबू है, ये कैसे आसार हैं, जैसे तूने शादी कर ली। कहा अल्लाह के नबी मैंने शादी कर ली। आपने कहा महर कितना दिया? कहा खजूर की गुठली के बराबर सोना मैंने महर में दिया है। आप बड़े हैरान हुए, अब्दुर्रहमान अभी तो सब कुछ लुटा के हिजरत करके आए थे और अभी माशाल्लाह इतना माल कमा लिया कि खजूर की गुठली के बराबर सोना हक महर दे के शादी कर ली। लगता है तू मट्टी में हाथ डालता है, रब उसको भी सोना बना देता है। सैयदना अब्दुर्रहमान कहते हैं अल्लाह की शान, मुस्तफा की दुआ का ये असर हुआ, मैंने अगर मट्टी में भी हाथ डाला रब ने उसको भी सोना बना दिया। इसी हदीस को बयान करके बात खत्म करता हूं। इस्लामी भाईचारे की बुनियाद क्या है? ला इलाहा इल्लल्लाह। हिंदी होना, पाकिस्तानी होना, पंजाबी होना, पठान होना, ये बिरादरी इज्म इस्लाम के अंदर, इसकी बुनियाद पे मोहब्बतें और प्यार नहीं हुआ करता। आज तो लोगों ने तौहीद की इस बुनियाद को भुला दिया, अपने सियासी मसलहतों की बिना पर, चंदे की मसलहतों की बिना पर अहले शिर के हाथ में हाथ डालते हैं, अहले कुफर के हाथ में हाथ डालते हैं। किसी ने इलेक्शन लड़ना होता है, किसी ने खाले इकट्ठी करनी होती है, तौहीद की गैरत उनमें मर गई है। वो आवाज लगाते हैं कि मौका मिला तो हम भी तुम्हारा साथ देंगे, कभी गद्दी नशीनों के झुरमटों में बैठ के खिताब करते हैं और कभी सहाबा को गालियां देने वालों की झुरमट में खिताब करते हैं, क्योंकि उनकी नजर रब की जन्नत पर नहीं होती, दुनिया के टुकड़ों पर होती है। और दूसरी बात, सैयदना अब्दुर्रहमान बिन औफ को जो ही रिश्ता मिला उन्होंने शादी कर ली। अब्दुर्रहमान बिन औफ को रसूलुल्लाह से ज्यादा प्यारा कोई और होगा मदीने में? अल्लाह के नबी को खबर मिली शादी की? जी नहीं मिली। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन, ये हमें हदीस क्या दरस दे रही है? हमारे यहां रिश्ता पक्का हो जाता है, लड़की वाले राजी, लड़के वाले राजी, दो दो साल तक रुखसती और निकाह क्यों नहीं होता? ओ कुड़ी दे मामे ने दुबई तो आना, उन्हें छुट्टी नहीं मिलन दी, इसके खालू ने अमरीका से आना है, जब वो आएगा तो हम रुखसती करेंगे। यहां अब्दुर्रहमान इब्ने औफ को रिश्ता मिला,
कायनात में सबसे प्यारी हस्ती मोहम्मद करीम की, उसको भी खबर। अच्छा ये सोचो, जो हमारे यहां बारात का सिस्टम है, जो हमारे यहां बारात का सिस्टम है, 200-300 गाड़ियां, आगे बड़े तूते वाले, दरमियान में छोटी तूतियों वाले, पीछे लंबी तूतियों वाले, आगे खुसरे नाचते हुए, दरमियान में ढोल बजता हुआ। अगर ये सिस्टम वहां पर होता तो क्या मदीने वालों को पता ना लगता? ये जो शादियां आज आपकी और मेरे मोहाल माशरे में हमारी बेटियों और बेटों की हो रही, ये हिंदुओं की शादियां हैं, मोहम्मद के मानने वालों की ये शादियां। हमारे यहां लाहौर की सड़कों पे, दिल्ली की सड़कों पे, हैदराबाद की सड़कों पे मेहंदी की रस्म होती है या नहीं? थालियों में मेहंदियां लगाकर, मोमबत्तियां सजाकर नाचती हुई, थरकती हुई सड़कों पे निकलती है या नहीं? अगर ये मोहम्मदी शादी का हिस्सा होता, अब्दुर्रहमान की शादी पर मेहंदी की रस्म होती तो मदीने वालों को पता ना लगता? जहेज का ट्रक भर के अगर अब्दुर्रहमान बीवी के घर से मंगाते, मदीने वालों को पता ना लगता? उबटन की रस्म होती, कुंडा पकड़ाई, जूती चुराई, दूध पिलाई की रस्म होती, मदीने वालों को पता ना लगता? अल्लाह के लिए सिर्फ नबी की जात से मोहब्बत ना करो, जात से भी मोहब्बत करो, बात से भी मोहब्बत करो, सीरत से भी मोहब्बत करो। अपनी शादियों को रामचंद्र की शादियां ना बनाओ, मोहम्मद रसूलुल्लाह के मानने वालों की शादियां बनाओ। याद कर लीजिए, जिसकी शादी के अंदर ढोल ढमके, गाने बाजे, मेहंदी उबटन की रस्में, जहेज की लानत, औरतों मर्दों का मखलूत इज्तिमा, रक्स की महफिलें, ढोल की महफिलें, जनखों का नाच, वो अपने आप को हजार दफा मुसलमान कहता रहे, उसका ये अमल मुसलमानों वाला अमल नहीं है। अल्लाह ने तौफीक दी तो इंशाल्लाह अगले दरस में अपनी गुफ्तगू को इससे आगे चलाते हुए, हिजरत के बाद जो मुसलमानों का सबसे बड़ा मारका गज़वा बदर का हुआ, उस पर गुफ्तगू करेंगे। अल्लाह से दुआ है, अल्लाह हमारी खताओं को माफ फरमाए, अल्लाह हमारे दिलों में प्यारे हबीब अलैहि सलाम की मोहब्बत पैदा फरमाए, ये मोहब्बत मरते दम तक बाकी रखे, जिंदा रखे, ईमान पे रखे, मौत दे तो इस हाल पे दे। अल्लाह हमसे राजी हो, हम अपने अल्लाह से राजी हो। अकूलु कौली हादा वस्तगफिरुल्लाह ली वलकुम वलिसाइरिल मुस्लिमीन फस्तगफिरूहू इन्नहू हुवल गफूरुर रहीम।